हाँ सूरज, क्या प्रॉब्लम है बताइए। मेरे को ये प्रॉब्लम है, जब मैं ज़्यादा देर खड़ा रहता हूँ तो मेरे को ये बैक साइड में दोनों तरफ इतना पेन होता है, तो बार बार मूवमेंट करने का दिल करता है, इरिटेशन होती है। मिड बैक पे स्टिफ ये, रहता है हाँ। आपका और ये टाइट होने की वजह से दोनों साइड। मेरे को हेडेक भी रहता है। अच्छा, और ये कब से हो रहा है? ये हो गया मेरे को 5 से 6 महीने हो गए कंटिन्यूसली कंटिन्यूस रहता है। एक्सरसाइज करते हो, कुछ करते हो? नहीं, कुछ नहीं कर रहे। ये साइड तो इतना ज़्यादा पेन करता है कि बार बार मूव करने का दिल करता है। ठीक ठीक, लेट जाइए। तेज डाउन। हाँ, आपका जो थोरेसिक वर्टिब्रा है ना, राइट साइड की तरफ रोटेटेड है। तो आप देखते होगे कि आप जैसे ये देख रहे हो ना, इधर से पूरा उठा हुआ है, पूरा मसल्स भी टाइट हो रखा है यहाँ से। और अगर मैं रेंज ऑफ मोशन की बात करूँ तो ये भी यहाँ से काफी कम है इस साइड में, है ना? ठीक है। छोड़ो, नहीं बीच में रखोगे कदम को, जब मैं बोलूंगा तब मूव करना। रिलैक्स, ब्रीद इन, आउट। डोंट वरी, कुछ नहीं होगा, डोंट वरी। रिलैक्स, ब्रीद इन, आउट। वाह, ब्रीद इन, आउट, ब्रीद इन, आउट, ब्रीद इन, आउट, ब्रीद इन। पेनफुल है बहुत ज़्यादा। छोड़ दो, ऐसे रखो हाथ को, गर्दन नीचे करो, पूरा टर्न कर जाओ। वेरी गुड, नीचे वाला पैर स्ट्रेट करो। ब्रीद इन,